ये रोबोटिक वेल्डिंग करने वाला मशीन है। इसको पहले इस टूल के ज़रिए इसको सेट किया जाता है कि कहाँ कहाँ पे कितना कितना वेल्डिंग करना है, और उसके बाद में ये मशीन ऑटोमेटिक वेल्डिंग करना शुरू कर देती है। इंजीनियर को सिर्फ सारी चीज़ें एक बार सेट करना होता है, उसके बाद में ये ऑटोमेटिक वेल्डिंग करना शुरू कर देता है। जैसे कि यहाँ पे अगर आप देखोगे प्लेटफॉर्म पे सेट कर दिया है, अब ये यहाँ पे वेल्डिंग कर रहा है, फिर अपनी पोजीशन चेंज कर करके जिस तरह से सेट किया गया था उस तरह से ये अपनी पोजीशन चेंज कर करके अलग अलग जगह पे वेल्डिंग करेगा। और उसके बाद जब वेल्डिंग ख़त्म हो जाती है तो ये फ्लिप करता है, फ्लिप करके पीछे की तरफ वेल्डिंग करना शुरू कर देता है। तो कुछ इस तरह से यहाँ पे प्रोडक्शन होता है, जिसकी वजह से ये बहुत क्विकली और कॉस्ट इफ़ेक्टिव प्रोडक्ट प्रोड्यूस कर पाते हैं।